तो तुम बहुत से लोगों को यौन मेरा मतलब कि जमाई लेते हुए देखे ही होगे, पर इसके पीछे का राज जानते हो? नहीं तो देखो, एक रिसर्च में पाया गया कि किसी भी जीव जंतु या मानव का जिस तरह का दिमाग होगा वह उस तरह का योनिंग करेंगे। मेरा मतलब कि उनका दिमाग अगर छोटा होगा तो वह कुछ सेकंड के अंदर योनिंग कर लेंगे, वही अगर उनका दिमाग बड़े साइज का होगा तो वह 2 सेकंड या 4 सेकंड या मान लो कि 6-7 सेकंड भी लगा सकते हैं योनिंग करते वक्त। जो कि योनिंग का मैटर करता है दिमाग, कि किसका कितना बड़ा दिमाग है। और तुम कितने देर तक योनिंग करते हो कमेंट में बताओ।